गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. सो द टॉपिक फॉर टुडेज लेक्चर इज ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. एज द वर्ड सजेस्ट, ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग मीन्स दैट वी आर प्लानिंग दैट हाउ मेनी ह्यूमन रिसोर्सेज और एम्प्लॉयज विल बी रिक्वायर्ड इन द नियर फ्यूचर. वी आर प्लानिंग अवर ह्यूमन रिसोर्सेज फॉर द फ्यूचर. अकॉर्डिंग टू वेटर, ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग इज द प्रोसेस बाय विच मैनेजमेंट डिटरमाइंस हाउ द ऑर्गेनाइजेशन शुड मूव फ्रॉम इट्स करेंट मैन पावर पोजिशन टू द डिजायर्ड मैन पावर पोजिशन. अभी जितने ह्यूमन रिसोर्सेज या मैन पावर ऑर्गेनाइजेशन में है एट एवरी लेवल ऑफ मैनेजमेंट इन एवरी डिपार्टमेंट एंड हाउ मैनी पीपल आर एक्चुअली रिक्वायर्ड, कितने होने चाहिए. ये ज्यादा भी हो सकते हैं जो डिजायर्ड वाला जो फिगर है, और वो कम भी हो सकता है. अगर करंट मैन पावर ज्यादा है, सरप्लस में है, देन देयर विल बी अ डाउन साइजिंग एंड पीपल विल बी आस्क टू लीव द ऑर्गेनाइजेशन एंड द साइज विल बी रिड्यूस्ड टू द डिजायर्ड वन. एंड इफ दे आर इन शॉर्टेज, then there will be a hiring process and more people will be acquired through the recruitment and selection process. Through human resource planning, management strives to have the right time doing things which results in both the organization and individual receiving maximum long run benefits. Human resource planning se hum ye ensure karte hain that there are right people in right number at right time at the right place in the organization, and this is a process which is beneficial for both the organization as well as the individuals. According to Gordon McPeth, human resource planning is concerned with two things. First is the manpower requirement, ki kitne log hame organization mein required hai as an employees, and planning for the manpower supplies. First is the manpower or the labor demand and second is the manpower supply. तो इन दोनों चीजों को हम plan करते हैं, इनकी forecasting करते हैं, find out करते हैं कि how many people are actually required and what will be the availability of those human resources. Then we find out the gap between the two. If both are equal, then it's okay. But if the requirement is more and supply is less, then there will be shortage of the current manpower, so more people will be hired through the recruitment and selection process. But if the requirement is less and the supply or the availability of the current manpower is more, then there will be a firing process which is just opposite to the hiring one. In this process, the surplus people who are inefficient, they will be asked to leave the organization. Usually it is not that much ethical, but still in many industries this practice is followed. When the organization do not earn that much of profits, then what they do, they cut short their cost. For that purpose, they reduce the size of their manpower by firing or laying off the extra surplus employees from their organization. According to Beach, human resource planning is a process of determining and assuming that the organization will have an adequate number of qualified persons available at proper time, performing jobs which meet the needs of the enterprise and which provide satisfaction for the individual involved. So again, ये जो author हैं Beach, इन्होंने भी यही बोला है कि जो ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग है ये एक ऐसा प्रोसेस है जो कि ये इंश्योर कर रहा है, डिटरमाइन कर रहा है कि देयर शुड बी एडिकेट नंबर ऑफ क्वालिफाइड पर्सन्स हु आर रिक्वायर्ड फॉर डूइंग अ पर्टिकुलर जॉब, द काइंड ऑफ स्किल सेट्स विच इज रिक्वायर्ड. दीज थिंग्स शुड बी एंश्योर्ड इन ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. नाउ लेट अस डिस्कस अबाउट द ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग प्रोसेस. This process of HRP includes four steps, in which the first step is gathering and analyzing the data which is related to the manpower inventory and forecast. अब ये जो data है
जो हमें मैन पावर के लिए या ह्यूमन रिसोर्सेज के कितने लोग अवेलेबल हैं, कितने चाहिए, ये जो डेटा है ये हमें कहाँ से मिलता है? ये डेटा हमें मिलता है ह्यूमन रिसोर्स इंफॉर्मेशन सिस्टम से। ये एक ऐसा सिस्टम होता है जो कि ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट के पास में ऑलरेडी होता है। जब एम्प्लॉई अपॉइंट होता है ऑर्गेनाइजेशन में, उस टाइम में उसका पूरा एक डेटाबेस बनता है जिसको कि ह्यूमन रिसोर्स इंफॉर्मेशन सिस्टम में करा जाता है। उसका डेट ऑफ ज्वाइनिंग, उसके सारे एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स, उसके के पास क्या क्वालिफिकेशंस हैं, उसके क्या स्किल्स हैं, उसका एक्सपीरियंस क्या है, उसके क्या अचीवमेंट्स हैं, उसकी पर्सनल डिटेल्स, ये सारी डिटेल्स होती हैं। तो वहां से ये जो मैन पावर इन्वेंट्री और फोरकास्ट का डेटा है वो गैदर किया जाता है, कलेक्ट किया जाता है और उसको एनालाइज करते हैं। देन द सेकेंड स्टेप ऑफ दिस प्रोसेस इज एस्टैब्लिशिंग मैन पावर ऑब्जेक्टिव एंड पॉलिसीज एंड गेनिंग टॉप मैनेजमेंट अप्रूवल। नाउ आफ्टर डिटरमाइनिंग ऑल द डेटा एंड एनालाइजिंग दैट, देयर इज एन एस्टैब्लिशमेंट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग ऑब्जेक्टिव, कि हम ये ऑब्जेक्टिव क्यों प्लान करें, वट आर द पर्पज फॉर दैट, वेदर इट इज कॉस्ट कटिंग और वेदर इट इज मेकिंग मोर प्रॉफिट्स और अचीविंग मोर सेल्स एंड प्रॉफिटेबिलिटी टारगेट्स और एक्सपेंशन ऑफ द एग्जिस्टिंग ऑर्गेनाइजेशन और गेटिंग इन टू डाइवर्सिफिकेशन फॉर विच मोर पीपल आर रिक्वायर्ड। सो दीज काइंड ऑफ ऑब्जेक्टिव आर फ्रेम्ड एंड दे आर फर्दर अप्रूव्ड बाय द टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट, बिकॉज एज वी नो विदाउट टॉप मैनेजमेंट सपोर्ट एंड अप्रूवल नो पॉलिसी कैन रन इन एनी ऑर्गेनाइजेशन। Then comes the third step of human resource planning process, which is designing and implementing plans and promotions. So here we design certain human resource plan and promotions, like how we are going to conduct the recruitment and selection process and the internal supply of the human resources in the near future. So this thing is done in this process. And finally, एज वी नो इन एनी काइंड ऑफ प्लानिंग प्रोसेस, मैंने आपको जो है हाँ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में तो ये वाला बताया होगा कि बिना प्लानिंग के जो है मैनेजमेंट कभी भी एक इफेक्टिव नहीं हो सकता। बिना प्लानिंग, इफेक्टिव प्लानिंग के किसी भी एरिया में मैनेजमेंट सक्सेसफुल नहीं हो सकता। एंड द कंप्लीशन स्टेप ऑफ दिस प्लानिंग प्रोसेस इज द फीडबैक or the control system in which we take the feedback and evaluate that how effective our planning was. So that is the last but not the least step of human resource planning process, which is control and evaluation of manpower plans to facilitate progress. Now let us discuss about the objectives of human resource planning. So the first one is to ensure optimum utilization of human resources currently available in the organization. Human resource planning na keval ye ensure karta hai ki right people should be there in right number at right place at right time, but it also ensures that there should be the optimum utilization of the human resources which are already available in the organization by providing them proper workload, proper utilizing their skills optimally and by developing their competencies. Then the second objective is to assess or forecast the future skill requirement of the organization. As we know that our business environment is rapidly changing, keeping in view our external and internal business environment, we find out that as the technology is changing day by day, so the future skill requirement will also change according to the changed technology and the skills which are required to operate those technology methods and practices. So there should be a match. So it also assess or forecast the future skill requirement. Then the third objective is to provide control measures to ensure that necessary resources are available as and when required. So, as the last step of the human resource planning process is control and evaluation. So, here also the objective is to control, to provide the controlling measures to ensure the necessary resources. जब भी और जहां भी necessary resources की requirement होगी, ये human resource planning इसको भी ensure करती है. A series of specified reasons are there that attaches
importance to manpower planning and forecasting exercises. They are elaborated below. So it also involves certain series of specified reasons कि किस वजह से हम ये planning और forecasting की पूरी एक्सरसाइज कर रहे हैं. तो इसका जो पहला रीजन है दैट इज टू लिंक मैन पावर प्लानिंग विद द ऑर्गेनाइजेशनल प्लानिंग. एज आई विल ऑल्सो शो यू वन पीपीटी इन विच देर विल बी अ डायग्राम इन विच वी विल लिंक द कॉर्पोरेट स्ट्रेटेजी और द ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रेटेजी विद द ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग प्रोसेस. तो ऑलवेज द मैन पावर प्लानिंग इज लिंक्ड विद द ऑर्गेनाइजेशनल प्लानिंग. ऑर्गेनाइजेशनल प्लानिंग अगर श्रिंक करने की ऑर्गेनाइजेशन को जो ऑर्गेनाइजेशन साइज है उसको शॉर्ट करने की है, डाउनसाइज करने की है, तो मैन पावर प्लानिंग हमारे अकॉर्डिंगली उसके अकॉर्डिंग होती है. और अगर ऑर्गेनाइजेशन इज ऑलरेडी हैविंग गुड प्रॉफिट्स एंड इट इज ट्राइंग टू एक्सपेंड इटसेल्फ इन टर्म्स ऑफ इट्स बिजनेस एक्टिविटीज देन ऑब्वियसली देयर विल बी हायरिंग प्रोसेस इन द मैन पावर प्लानिंग पर. मोर पीपल विल बी रिक्वायर्ड इन द नियर फ्यूचर एंड देयर विल बी मोर रिक्रूटमेंट एंड सेलेक्शन काइंड ऑफ एक्टिविटीज. टू डिटरमाइन रिक्रूटमेंट लेवल्स then also recruitment level are also different according to the requirement of manpower at various levels of management. If more people are required at the operational level or the lower level, then the recruitment level will be different. People are required at a middle level, then the human resource planning will be different. And for the top level of managers, there may be succession plannings which are at the key topmost level of management. Then comes to एंटिसिपेट redundancies. रिडेंडेंसीज मीन्स कि जहाँ पर कहाँ कहाँ पर सरप्लस बहुत ज्यादा है इसको भी फाइंड आउट करना. इफ पीपल आर एक्सीडिंग इफ देयर इज मोर पीपल देन रिक्वायर्ड देन दिस थिंग इज ऑल्सो फाइंड आउट इन दिस ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग प्रोसेस. एंड टू प्रोवाइड अ बेसिस फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम्स टू कॉस्ट द मैन पावर टू कॉस्ट ऑल्सो टू फाइंड आउट द कॉस्ट एज वी फाइंड आउट एट एवरी लेवल ऑफ मैनेजमेंट people are required, how many people will be required, what will be their salaries and compensation, accordingly what will be the cost of recruitment and selection, what cost is going to be incurred in the training and development of those people who will be appointed. So this way we find out the overall cost of the manpower through this human resource planning process, which is also an objective of human resource planning. And let us discuss about the need for human resource planning in any organization. Human resource planning की हमें need क्यों होती है? Always remember need, significance and importance. You can write the same content in all these answers, all these questions which will be asked in your examination. Need, significance, importance. इनमें बहुत ज़्यादा difference नहीं होता है. Although in the upcoming slides I will be discussing this importance for HRP also. So the first need is employment unemployment situation. Though in general the number of educated unemployment is on the rise, as we know that in our country there is an unemployment pool which is accumulating and increasing year by year. It is rising because in India, as we know that it is the second largest populated country in the world, second most populated country. Being the second most populated country and being the country of having the highest population of youth, we know that people are literate enough here, but they don't have the jobs. Because of this reason, the labor demand or the availability labor demand is less because there are less vacancies, less jobs which are available. So the demand is less, but their availability or the supply is too much. When the supply of labor is more than the supply of their demand, then there comes a situation of unemployment. This is one reason. But we also know that many people who are postgraduate, PhDs, and they are doing the job in which they are overqualified. They are doing the job which are not matched with their skill sets. So this is also an issue in this unemployment situation. Agar koi person bilkul waisa hi job kar raha hai
जिस जॉब की उसको रिक्वायरमेंट है और जहां पर उसके स्किल सेट्स फिट हो रहे हैं, उसकी क्वालिफिकेशन फिट हो रही है, इट मीन्स दैट ही इज अंडर अ प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट सिचुएशन. बट अगर वो ऐसा जॉब कर रहा है जहां पर उसकी जो क्वालिफिकेशन है वो बहुत ज्यादा है और उसका जो वर्क जो वो कर रहा है वो बहुत लोअर प्रोफाइल का है, तो उस कंडीशन में भी हम उसको एक अनएम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन में रखते, क्योंकि तब वहां पे उसको प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट नहीं मिला होता है, जो कि इंडिया में मोस्ट ऑफ द यूथ आर फेसिंग. सो दिस इज ऑल्सो अ वेरी क्रिटिकल इश्यू. दिस एम्फेसाइजेस ऑन द नीड फॉर मोर इफेक्टिव रिक्रूटमेंट एंड एम्प्लॉय रिटेंशन. सो ये भी एक इश्यू है एम्प्लॉयमेंट एंड एम्प्लॉयमेंट सिचुएशन के, जो पर्सन जिस चीज के लिए उसने कोर्स किया है, जिसके लिए वो क्वालिफिकेशन उसने लिए, उसको उसी तरीके का वर्क भी मिले. तो ये सिचुएशन इंडिया में बहुत ज्यादा है, इसके लिए प्रॉपर ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग की बहुत ज्यादा जरूरत है, नीड है. देन कम्स द सेकेंड नीड, दैट इज टेक्नोलॉजिकल चेंज. एज वी नो दैट आवर प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी, मार्केटिंग मैथड्स, मैनेजमेंट टेक्निक्स, दीज थिंग्स आर चेंजिंग वेरी एक्सटेंसिवली एंड रैपिडली, बिकॉज ऑफ विच द मेथोलॉजी ऑफ डूइंग जॉब प्रैक्टिसेस एंड एवरीथिंग इज चेंजिंग वेरी फास्टली. फॉर दैट पीपल आर रिक्वायर्ड टू बी डेवलप्ड, ट्रेन्ड, बिकॉज हेयर देर इज वन मोर इश्यू ऑफ रिटेंशन ऑफ एम्प्लॉय. सो दिस थिंग इज देयर. सो कीपिंग इन व्यू दिस टेक्नोलॉजिकल चेंजिंग एंड मेकिंग पीपल अडॉप्टिंग दीज चेंजेस, डेवलपिंग दैम एंड मोल्डिंग दैम अकॉर्डिंगली इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. सो हेयर ऑल्सो कम्स द नीड फॉर प्रॉपर ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. देन द थर्ड रीजन इज द डेमोग्राफिक चेंज. एज वी नो दैट इन अवर वर्क फोर्स द प्रोफाइल इज द वर्क प्रोफाइल इज चेंजिंग वेरी फास्ट इन टर्म्स ऑफ द एज, सेक्स, लिटरेसी, टेक्निकल इनपुट्स एंड सोशल बैकग्राउंड्स ऑफ द पीपल. अर्लियर हम लोग क्या देखते थे कि देयर यूज टू बी मोर मेल वर्कर्स एज कम्पेयर टू द फीमेल वन, बट नाउ देयर इज ऑलमोस्ट इक्वेलिटी. तभी आपने देखा होगा टैक्स लैब में भी पहले जो वेमेन वर्कर थे उनके लिए ज्यादा रिलैक्सेशन था, बिकॉज दे यूज टू बी लेस एंड दे वर कंसिडर्ड एज अंडर प्रिविलेज. बट नाउ दिस इज नॉट द सिनेरियो, दे बोथ आर इक्वल. एंड इन मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्रीज नाउ इट इज फाइंड दैट येस, द स्ट्रेंथ ऑफ वेमेन वर्कर इज ऑल्सो इंक्रीजिंग एज ओवर द टाइम. सो बिकॉज ऑफ दिस रीजन द चेंजिंग प्रोफाइल ऑफ द वर्क फोर्स, वेदर इट इज द एज, वेदर इट इज द सेक्स, लिटरेसी ऑफ पीपल, नाउ पीपल आर मोर लिटरेट, मोर क्वालिफाइड एंड मोर स्किल्ड. एज, यस, इन मैनी जॉब्स पीपल आर वेरी यंग व्हेन दे ज्वाइन द ऑर्गेनाइजेशन. अर्लियर दे यूज टू ज्वाइन एट अ लेटर एज, बट नाउ फ्रॉम वेरी अर्ली एजेस पीपल आर डिप्लॉयड इन वेरियस इंडस्ट्रीज, इन वेरियस ऑक्यूपेशन, इन जॉब्स. सो कीपिंग इन व्यू दीज रैपिड डेमोग्राफिक चेंजेस ऑल्सो देर इज अ प्रॉपर नीड ऑफ ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. देन कम्स द स्किल शॉर्टेज. सी, अनएम्प्लॉयमेंट डजेंट मीन दैट द लेबर मार्केट इज अ बायर्स मार्केट. ऑर्गेनाइजेशंस जनरली बिकम मोर कॉम्प्लेक्स एंड रिक्वायर अ वाइड रेंज ऑफ स्पेशलिस्ट स्किल्स दैट आर रेयर एंड स्कार्स. If we talk about our country, that is India, so what is the scene? People are qualified, they are literate, but they are not employable. But in industries, in jobs, employability is more considered as compared to the their qualifications. Qualification तो होनी चाहिए, but उनमें employability भी होनी चाहिए, skills होनी चाहिए. आप computer का course किया हुआ है लेकिन आपको computer skills नहीं आते हैं, तो फिर आपका जो इंटरव्यू होगा उसमें ऑब्वियसली डेमो वगैरह जो आपका लिया जा रहा है, जो भी आपके टेस्ट लिए जा रहे हैं कंप्यूटर से रिलेटेड, इफ यू आर नॉट अप टू द मार्क एंड यू आर नॉट क्वालिफाइड इन दोज पर्टिकुलर टेस्ट, एंड हाउ विल यू बी ऑफर्ड विद दोज जॉब. सो दिस थिंग इज देयर. तो काइंड ऑफ जितना ज्यादा कॉम्प्लेक्स और लार्ज ऑर्गेनाइजेशन होगा, वहां पर जो वेराइटी ऑफ स्किल्स रिक्वायर्ड है वो उतने ही ज्यादा होंगे, और फिर उनको एक्वायर करना ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी उतना ही मुश्किल होता है. तो दैट इज ऑल्सो अ पॉइंट. ऐसा जरूरी नहीं है कि जो
जॉब सीकर्स हैं उन्हीं के लिए प्रॉब्लम है, जो आपको जॉब प्रोवाइडर्स हैं उनको भी स्किल नहीं मिल पा रहे उस तरीके के, उनको भी नहीं पता चल रहा कि कौन लोग क्वालिफाइड हैं कौन लोग स्किल्ड हैं. दैट इज ऑल्सो अ रीजन फॉर द मिसमैच एंड फॉर दैट सेक ऑल्सो ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग इज रिक्वायर्ड. देन द नेक्स्ट रीजन इज गवर्नमेंट इन्फ्लुएंसेस, गवर्नमेंट कंट्रोल एंड चेंजेस इन द लेजिस्लेशन विद रिगार्ड टू अफर्मेटिव एक्शन फॉर डिसएडवांटेज ग्रुप्स, वर्किंग कंडीशंस एंड आवर्स ऑफ वर्क, रेस्ट्रिक्शंस ऑन वुमेन एंड चाइल्ड एम्प्लॉयमेंट, कैजुअल एंड कॉन्ट्रेक्चुअल लेबर एक्सेट्रा हैज स्टिम्युलेटेड द ऑर्गेनाइजेशंस टू बिकम इन्वॉल्व इन सिस्टमेटिक ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. सो दिस इज ऑल्सो अ थिंग. फॉर एग्जाम्पल आई कैन कोट एन एग्जाम्पल हेयर ऑफ अ गवर्नमेंट वैकेंसी. इफ सपोज देर इज अ गवर्नमेंट वैकेंसी ऑफ 10 पीपल, देन अकॉर्डिंग टू द सोसाइटल ऑब्जेक्टिव ऑफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, here also we have to take care of the man women ratio also. So for that sake, if the women reservation is applied over there, then accordingly few seats will be reserved for women, few seats will be reserved for the other reserved categories like SC, ST, OBC and other. Now in general also EWS is a new reserved category, that is the economically weaker section for the lower income group in the general level. So these are the example of government influences. Government ने अभी EWS चलाया नया, तो उसकी वजह से क्या होगा, अब जो भी वैकेंसी आ रही है वहां पर कुछ रिजर्वेशन जो लोअर इनकम वाले जनरल ग्रुप के लोग, जनरल कैटेगरी के लोग हैं, उनके लिए भी आ गया. तो दैट इज द लेजिस्लेशन और द एक्ट विच हैज बीन अप्रूव्ड. सो अकॉर्डिंगली द ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग हैज टू बी डन keeping in view those particular legal frameworks. Legislative controls the policies of hire and fire. Now the legislation makes it difficult to reduce the size of the organization. See there अब कहना बहुत आसान है कि company lay off कर देगी close. Nowadays in this corona scenario, corona काल में हम लोग देख रहे हैं बहुत सारी companies ने lay off कर दिया है workers को, कुछ ने फायर कर दिया है. बट दीज आर द अनएथिकल प्रैक्टिसेस, दीज आर इलीगल प्रैक्टिसेस. सो इतना आसान नहीं है वर्कर को वहां से निकाल देना. यहां पर भी प्रॉपर ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग की जरूरत है. देन द इम्पैक्ट ऑफ प्रेशर ग्रुप्स. सो दे आर वेरियस प्रेशर ग्रुप्स, द पीयर ग्रुप्स, जैसे कि यूनियंस होते हैं, लेबर यूनियन, ट्रेड यूनियंस, पॉलिटिशियंस हैं, पर्सन्स डिस्प्लेस फ्रॉम लैंड बाय लोकेशन. For example, if any enterprise is going to be situated or establish their factory or plant in any area, and it will include involve the displacement of the agricultural land and all, so people will, the local people are going to protest. So these kind of pressure groups are also there. So in such scenario also proper human resource planning is required. Then comes systems approval approach. So the spread of system thinking and advent of the macro computer as a part of ongoing revolution in information technology, which emphasizes planning and newer ways of handling voluminous personal record. So as we know that जो कंप्यूटर सिस्टम का जो इन्वेंशन हुआ है ऑर्गेनाइजेशंस में, इंडस्ट्रीज में, हमारे बिजनेस प्रैक्टिसेस में, बिकॉज ऑफ दैट एवरीथिंग इज इन रिकॉर्ड. एज आई टोल्ड यू दैट देयर इज अ प्रॉपर ह्यूमन रिसोर्स इन्फॉर्मेशन सिस्टम इन विच मैनपावर इन्वेंटरीज आर रिकॉर्डेड, फ्रॉम वेयर वी कलेक्ट द डेटा एंड एनालाइज दैट, बाय विच इट बिकम्स क्वाइट इजियर एंड क्विक टू assess the manpower requirement in the future. Then the lead time. The lead time is necessary in the selection process and training and development of employees to handle new knowledge and skill successfully. See, there is one subject in management studies itself, that is production and ऑपरेशन मैनेजमेंट. ये जो टर्म है लीड मैनेजमेंट, लीड टाइम, ये वहां से आपका बोरो किया गया. फाइनेंशियल मैनेजमेंट में भी कहीं जहां पर इन्वेंट्री मैनेजमेंट पढ़ेंगे वर्किंग कैपिटल में, वहां ये टर्म आएगा लीड टाइम. तो लीड टाइम इज बेसिकली द टाइम गैप बिटवीन द ऑर्डर टाइम, ऑर्डरिंग टाइम एंड द डिलीवरिंग टाइम. आप जैसे सपोज रेस्टोरेंट में जाते हैं,
वहाँ पर आप अपना कुछ भी एडिबल आइटम जो भी आप ऑर्डर करें, सपोज पिज्जा, तो आप क्या करते हैं, आप पहले अपना एक ऑर्डर देते हैं कि हमें पिज्जा खाना है, ठीक है, आप वेटर को बोलते हैं, तो फिर आपको थोड़ी देर वेट करना पड़ता है, बिकॉज दैट इज द टाइम इन विच दैट पिज्जा विल बी कुक्ड एंड प्रिपेयर फॉर यू. मे बी सपोज इट टेक्स 10 मिनट्स और 15 मिनट्स, दैन इट विल बी डिलीवर्ड टू यू, इट विल बी प्लेस्ड इन फ्रंट ऑफ यू, इट विल बी सर्व्ड. सो दैट 15 मिनट इज द टाइम ड्यूरेशन विच वी कैन कंसिडर एज द लीड टाइम. इट इज द टाइम डिफरेंस बिटवीन द ऑर्डर प्लेसमेंट एंड ऑर्डर डिलीवरी. सो इन ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग ऑल्सो देर इज अ लीड टाइम. ऐसा नहीं हो सकता कि जब वैकेंसी आई तभी आपने जो है एकदम से एडवर्टीजमेंट दिया, रिक्रूटमेंट का एक डिसीजन लिया और तुरंत जो भी रिक्वायर्ड पर्सन था, जो भी रिक्वायर्ड एम्प्लॉय था, वो आपने हायर कर लिया, बिकॉज दिस प्रोसेस ऑल्सो टेक्स सम टाइम. रिक्रूटमेंट सेलेक्शन जो है इट्स अ टाइम टेकिंग प्रोसेस ऑल टूगेदर. फॉर दैट ऑल्सो वी नीड टू फाइंड आउट द लीड टाइम कि जब वैकेंसी आएगी हमें पहले से एडवांस में निकाल के रखना होगा कि फ्यूचर में कब वैकेंसी आने वाली है, क्योंकि सपोज 4 साल बाद वैकेंसी आने वाली, तो उसका अगर अगर गवर्नमेंट सिस्टम है कोई, तो अगर अभी से सिलेक्शन प्रोसेस शुरू होगा, क्योंकि अभी गवर्नमेंट वैकेंसी निकालेगी, एप्लीकेशंस उसके पास में आएगी, उनको स्क्रीनशॉट करेगी, फिर जो जो एलिजिबल एप्लीकेशंस होंगी उन लोगों को एडमिट कार्ड्स जनरेट करेगी, उन लोग के एप्लीकेशंस को अप्रूव करके एडमिट कार्ड, उनका टेस्ट कराएगी, टेस्ट के बाद उनको इवेल्युएट करेगी, पूरा प्रॉपर सिलेक्शन प्रोसेस होगा. तो इट मे टेक 2 to 3 years, उसके बाद उन्हें प्रॉपर अपॉइंटमेंट देने तक टाइम लगेगा. तो गवर्नमेंट भी क्या कर रही है, लीड टाइम को असेस कर ले रही है कि हाउ मच टाइम इट विल टेक इन द होल रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन प्रोसेस एंड ऑल्सो देयर फर्दर ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट. सो लीड टाइम इज ऑल्सो अ क्रुशियल रीजन बिकॉज ऑफ विच प्रॉपर ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग इज रिक्वायर्ड इन एडवांस, लाइक हाउ मेनी पीपल आर गोइंग टू बी रिक्वायर्ड इन द फ्यूचर एंड बिफोर हाउ मच टाइम वी शुड स्टार्ट, सो दैट टिल द टाइम द पीपल विल बी लीविंग द ऑर्गेनाइजेशन न्यू पीपल कैन बी हायर्ड इन देयर प्लेसेस. सो देयर आर सर्टेन इम्पोर्टेंस ऑफ ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. सो दीज आर ऑल्सो बेस्ड ऑन दीज पर्टिकुलर रीजन ओनली, एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट नीड सिग्निफिकेंस इम्पोर्टेंस गोज इन द सेम लाइन. यू कैन राइट द सेम पॉइंट्स इन ऑल दीज थिंग्स, बट स्टिल वी मे डिस्कस इन वेरी ब्रीफ बिकॉज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन डिटेल इन द प्रीवियस स्लाइड्स ऑफ नीड्स ऑफ ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. सो द फर्स्ट इम्पॉर्टेंस इज फ्यूचर पर्सनल नीड्स. एज वी नो दैट पीपल आर गोइंग टू बी रिटायर्ड इन द फ्यूचर, इन देयर प्लेसेज ऑल्सो पीपल विल बी रिक्वायर्ड बिकॉज ऑफ टेक्नोलॉजिकल चेंज, न्यू टेक्नोलॉजिकल मैथड्स, टेक्नोलॉजी एंड मैथड्स, न्यू स्किल्स विल बी रिक्वायर्ड, देर मे बी एक्सपेंशन ऑफ द कंपनी, देन ऑल्सो न्यू पीपल रिक्वायर्ड. सो बिकॉज ऑफ दैट ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग इज मे बी रिक्वायर्ड. देन द पार्ट ऑफ स्ट्रेटेजिक प्लानिंग. एज आई हैव टोल्ड यू दैट फ्यू ऑर्गेनाइजेशन वॉन्ट टू एक्सपेंड देमसेल्फ, नॉट ओनली नेशनली बट इंटरनेशनली ऑल्सो, इन different diversified fields also. If there is a company who is in one segment, it want to switch itself and diversify itself in another segment also, for that a different kind of manpower may be required. So that may be a part of strategic, that human resource planning may be a part of strategic planning also. Creating highly talented personnel. There is an organizational philosophy of many organizations that if we hire good people, highly talented people, then our organization is going to do very good. And अगर कोई organization बहुत अच्छे लोगों को hire कर रहा है, talented लोगों को hire कर रहा है, तो organization का जो development है वो तो होना ही होना है, उससे उसको तो profit ज़्यादा होना ही है. International strategies. So this human resource planning is required as a part of international strategies also. Foundation of personnel functions. So as we know that planning is the first step of management, in human resource planning also, human resource planning, that is HRP, is the first step of all the succeeding functions, whether it they be training and development, performance appraisal,
and other functions of human resource management. So this is the first function, that is because of this, this is the foundation. हमें पता है कि foundation अगर strong होगी, मजबूत होगी, तो जो भी आप construct करने जा रहे हो, whether it be a house or a building, वो हमेशा strong बनेगा. तो human resource planning अगर हम ठीक से करते हैं, if we ensure that the right people will be appointed at the right place, in right number, at right time, the right jobs, then other function will keep run वेरी स्मूथली. अगर पहले स्टेप पे ही यहाँ गलत हो गया या कुछ इतना इफेक्टिव नहीं हुआ, तो बाकी स्टेप्स में हम कितनी मेहनत करें उतनी एफिशिएंसी नहीं आ पाएगी एज फार एज ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट इज कंसर्न. देन कम्स इंक्रीजिंग इन्वेस्टमेंट्स इन ह्यूमन रिसोर्सेज. इट समहाउ रिलेटेड टू दिस पर्टिकुलर इम्पॉर्टेंस, दैट इज क्रिएटिंग हाईली टैलेंटेड पर्सनल. If any organization invests in its human resources, that is a talented, highly talented personnel, then it is definitely going to give good returns on the investment of human resources. Then the resistance to change. As we know that people at the time of their retirement or those who are in their 50s, if we want to update their skills and we want to provide them with more trainings and development activities, they will resist to change because there is a saturation point of their learning process which has already arrived and they are now reluctant to learn. So because of that reason, it is better to hire new people who are having new skill sets, new energies, new ideas, rather than redeploying the old people with training and development process. So that is also one reason why human resource planning is important, that whether to incur more cost on the training and development of the existing people or it's better to hire new people. So this is the whole diagram of human resource planning process. So this particular human resource planning process, first of all, involves the strategic planning or the overall corporate or organizational planning, which is further backed by the human resource planning process, in which we forecast the human resource requirement and the human resource availability. We compare both the things accordingly. The demand and supply ratio is finded out. If there is a surplus of worker, then there will be hiring of people. If there will be surplus of the existing workers, then there will be restricted hiring. इसको बोलते हैं employment freeze or freezing the hiring process, reduced hours, early retirements or the VRS, layoffs, downsizing. But if there are shortage of workers, then there will be a green way of recruitment and selection process. This will be done, and we will discuss this whole human resource planning process in a very detailed manner in the next lecture. So till then, please study this topic of human resource planning, and you may ask myself if you find any of the difficulty or problem in this lecture. Thank you very much.